हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर रवि कश्यप आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कोरेक्स डीएक्स सस्पेंशन सिरप के बारे में। इसके यूज़ क्या हैं, साइड इफ़ेक्ट क्या हैं, बेनिफिट्स क्या है, इसको किस प्रकार पेशेंट को देना है। दोस्तों, ये सब जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। कृपया करके वीडियो अंत तक देखिए। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आपको आसानी से मिल सकें। दोस्तों, सबसे पहले इसमें पाए गए हम कंपोजिशन के बारे में बात करेंगे। तो इसमें डेक्ट्रोमेथाजोन हाइड्रोक्लोराइड इसमें दोस्तों मिला हुआ है और इसमें क्लोरोक्विनामाइन मिलेटेट कफ सिरप ये है। इसके प्राइस के बारे में बात करें तो दोस्तों यह 60 ml की क्वांटिटी आपको 84 रुपीज़ में आपको हर फार्मेसी पर अवेलेबल मिलेगी। दोस्तों, इस सिरप को फाइजर फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड द्वारा इसको बनाया गया है। दोस्तों, कोरेक्स डीएक्स सिरप के यूज़ के बारे में बात करें तो दोस्तों यदि आपको खांसी आ रही है, अंत की खांसी आ रही है, तब आप कोरेक्स डीएक्स सिरप का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। यदि आपके गले में खराश है, गले में आपको कोई भी सोर थ्रोट प्रॉब्लम है, तब भी आप कोरेक्स डीएक्स सस्पेंशन सिरप का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। यदि आपको बलगम बहुत ज़्यादा है, आपके चेस्ट में बलगम बहुत ज़्यादा है, तब भी आप कोरेक्स डीएक्स सिरप का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। दोस्तों, आपको सांस लेने में दिक्कत हो रही है या फिर आपको आपके मुंह में बहुत सारी डस्ट चली गई है, तभी आप कोरेक्स डीएक्स का सिरप का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इन चीज़ों को सही करने के लिए दोस्तों इसमें अल्कोहल और कोडिन फ्री युक्त कोरेक्स सिरप है। पहले एक सिरप आता था कोरेक्स, उसमें अल्कोहल और कोडिन उसमें युक्त होता था। दोस्तों, ये कोरेक्स जो सिरप है इसमें अल्कोहल और कोडिन फ्री है, मतलब इसमें ये जो है अल्कोहल कोडिन इसमें नहीं है। उस सिरप को पहले जो है लोग नशे में इस्तेमाल करते थे, इसके वजह से वो सिरप बंद हो गया है और उसके जगह पे ये अल्कोहल और कोडिन फ्री युक्त कोरेक्स डीएक्स सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, इस सिरप को सिर्फ इंडिया में ही यूज़ किया जाता है। इस पे लिखा है ओनली सेल फॉर इंडिया। दोस्तों, ये पूरी तरह से एक कफ सिरप है जो कफ में ही इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करें तो इसके साइड इफ़ेक्ट जो हैं, यदि आपको चक्कर आते हैं बहुत सारे, या फिर निंद्रा आती है, या फिर आपको वोमिटिंग आती है, या फिर आपको सिर दर्द होने लगता है, या फिर आपको नोज़िया फील होता है, तो दोस्तों ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। इसके अलावा यदि आपको कोई और भी साइड इफ़ेक्ट दिखते हैं तो अपने डॉक्टर से इसके बारे में तुरंत जानकारी दें। दोस्तों, अब इसके डोज के बारे में बात करें कि इसको पेशेंट को किस प्रकार देना है, तो यदि आप अडल्ट हैं तो आप 5 ml 3 टाइम या फिर 2 टाइम इसको आप ले सकते हैं। यदि आप बच्चे को देना चाहते हैं तो आप इस सिरप को 6 साल से ऊपर बच्चे को दीजिए और देने का जो डोज है 2.5 ml 2 टाइम या फिर 3 टाइम, इसकी जो डोज है वो अपने डॉक्टर से ही इसकी युक्त करवाएं। और इस कफ सिरप का इस्तेमाल अपने डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बगैर ना करें, इस्तेमाल ना करें इसका। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।